अस्सलाम वालेकुम जी। खिजर भाई क्या हाल है जी? ठीक ठाक है खिजर भाई। ये आपके पीस जो है जो मैंने डील में लगाए थे वो माशाल्लाह जो आपने मुझसे लिए हैं, ये मैं कार्गो डन करवाने जा रहा हूँ जी पत्तों की। इसमें ये एक जावा का जोड़ा है, ठीक है, और ये 3 पेयर ये हैं। इसमें अल्बाइनो स्प्लिट हैं, ग्रीन फिशर पॉसिबल इनो के हैं और ब्लू फिशरी है। ये जो ऑफर्स में डील लगी थी ये खिजर भाई को जा रहे हैं जी पत्तों की में। तो जिन दोस्तों ने मुझसे बर्ड लेने वो मुझसे रब्ता करता रहा करे और ये कार्गो उनको मिलती रहा करेगी। शुक्रिया जी।